आज हम आपके कानों की एज टेस्ट करेंगे। तो ये साउंड आपको तब तक सुनाई देगी जितनी आपकी रियल एज है। आओ देखते हैं। ओके, अभी तो ये सबको सुनाई दे रही होगी क्योंकि मुझे नहीं लग रहा मुझे कोई 70-80 साल का देख रहा होगा। ओके, अभी तो ये इजीली सबको सुनाई दे रही है। ओह, मुझे तो 32 तक सुनाई दी, लेकिन मेरी एज 32 तो नहीं है। आपको कब तक सुनाई दी मुझे कमेंट्स में